आज हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं ये पंप। पहले आप इस पैकेट को चारों तरफ से देख लीजिए। ये ₹299 का है। अब हम इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। पहले ऐसे होगा, पहले इसका पाइप भी निकला है। अभी मैं आपको पूरा निकाल के दिखाती हूँ। ये हमारा खुल चुका है। ये बार बार गिर रहा है, लेकिन हम कोशिश कर रहे हैं इस पे कंट्रोल करने की। ये पाइप भी खुल चुका है। ये इस तरफ से लगाना है और यहाँ से इसको नहीं लगाना है। अब मैं आपको एक चीज़ फुला के दिखाती हूँ। अभी मैं लाती हूँ। मैंने ट्राई करा था, ये बलून तो फूल गया था आसानी से। ये वाला वो भी इस वाले साइड से यहाँ पे ऐसे लगा, ये फिर ऊपर से, फिर यहाँ ऐसे पैर रख के ऐसे ऐसे कर दीजिए। आई आवाज़ हवा निकलने की। तो और मैं आपको शाम को एक वीडियो आएगी जिसमें हम अनबॉक्स करेंगे ये वाला टब। सो गुड बाय।